तुलसी का पौधा जो सूख गया है। सूखी हुई तुलसी के पौधे से 2 तरह के मसाले बनाए हैं। ये है चाय के लिए मसाला और ये है सर्दी खांसी जुकाम के लिए। आमतौर पर सूखे हुई तुलसी को विसर्जित कर दिया जाता है कि छोटी छोटी टहनियों को तोड़ लेना है। पतली टहनियों को निकाल लिया है, इन्हें धोकर सुखा लेना है, जार में डाल देना है और पीस लेना है। इसे छान लेना है। छानने के बाद जो मोटी टहनियाँ बची हैं उन्हें दोबारा से पीसने के लिए डाल देना है। बाकी इस चूरे को रख देना है। सर्दी खांसी जुकाम होने पर शहद के साथ इसे चाटने पर तुरंत ही आराम। बची हुई टहनियों को दोबारा जार में डाल दिया है। इसमें डाल देनी है 4-5 छोटी इलायची, लौंग, काली मिर्च, बड़ी इलायची और दालचीनी